Well, today I have an amazing thing. So the thing is, नहीं ठीक, my first mechanical keyboard by Cosmic Byte. Right, so क्या वेट नहीं करना ज़्यादा, चलो अनबॉक्सिंग चलो. So guys, let's unbox it. So let's me recklessly मैं ओपन करूँगा आज इसे. काफ़ी रेकलेसली ओपन करना है. भाई खुल जा. वेल, मैं फाइनली अपने प्लेस में आ गया हूँ. राइट, तो अब मैं आपको बताऊंगा इस मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में सब कुछ. ठीक है, तो सबसे पहले आप देखोगे तो इसका वेट तो उठाने पे थोड़ा भारी है. ठीक है, लाइक थोड़ा उठा रहा हूँ तो लग रहा है कुछ उठाया हूँ मैं. और इफ़ यूल सी बैक ऑन द बैक साइड देन यू विल फाइंड दैट दो सपोर्ट मिली हुई है कीबोर्ड को. लाइक आप हाइट दे सकते हो. ओके, तो ये काफ़ी अच्छा हाइट मतलब हो जाता है, आप मतलब यूज कर सकते हो इसको. एंड पीछे में आप देख सकते हो ये कॉस्मिक बाइट का ब्रांडिंग दिया हुआ है यहाँ पे पीछे, CBGK16 फायरफ्लाई मैकेनिकल कीबोर्ड. ओके, लाइक इसका आप वायर देख सकते हो, तो वायर काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का, प्रीमियम क्वालिटी. राइट, सो और आपने तो ये देख ही लिया इसका मैंने. और आपको यहाँ पे एक ऑप्शंस मिला हुआ है, RGB लाइट को चेंज करना हो तो आपको लाइक यहाँ पे एक FN है, आप जैसे देख रहे हो FN, और आप यहाँ पे INS. ओके, इंसर्ट लाइक FNS और इंसर्ट को आप क्लिक करोगे तो ये देखिए मोड चेंज हो रहा है. ठीक है, देख सकते हो लाइक मोड चेंज हो रहा है. ठीक है, तो लाइक इस तरीके से आप अपना मैकेनिकल कीबोर्ड का लाइक आप ये चेंज कर सकते हो RGB मोड. ओके, सो अब सबसे बेस्ट और सबसे जो आप जिस चीज़ के लिए वेट कर रहे होगे, जिसका साउंड लाइक क्लिकी साउंड, तो आप सुनना. जैसे कि आप सुन सकते हो, एंटर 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 एंटर, बैक स्पेस बैक स्पेस बैक स्पेस. सो अब बात करते हैं इसकी प्राइस की. तो इस कीबोर्ड को मैंने 1900 में परचेज करा है फ्रॉम इट्स ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ कॉस्मिक बाइट. ठीक है, सो द बेस्ट बाइंग लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन. वेल गाइज, सो लेट्स नो कि आप इसकी लाइटिंग RGB इफेक्ट को कैसे चेंज कर सकते हो. राइट, तो आप यहाँ पे FN बटन देख सकते हो. ओके, एंड यहाँ पे INS देख सकते हो, फंक्शन एंड INS. अगर आप क्लिक करते हो फंक्शन विद INS देन आप देख सकते हो यहाँ पे कैसे इसका मोड चेंज हो गया. ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो, जैसे कि फिर मैं करता हूँ फंक्शन INS देन देख सकते हो आप. ओके, फिर इसमें टोटल 11 तरीके के मोड दिए हुए हैं. तो यू कैन सी इस प्राइस रेंज में वन ऑफ द बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है ये कॉस्मिक बाइट की ओर से. ठीक है, यू कैन कंसिडर दिस मैकेनिकल कीबोर्ड इफ़ यू हैव बजट ऑफ अराउंड 2000 रुपीज़. ओके, सो वैसे मैंने इससे 1900 में ख़रीदा है, तो आप भी इसे खरीद सकते हो. द बेस्ट बाइंग लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन. ओके, so this is for today's video. I hope you guys enjoy the video. If you guys enjoy this video, let's do hit the like button and go back to the subscribe button. And as you can see my Instagram handle, go and follow me there. And please let me know in the comment section whether you're gonna buy this mechanical keyboard or not. Or if you have any other options or you have select any other one, then please let me know in the comment section. Okay, so bye bye, stay motivated and peace out.